मैं आप सबको स्वागत है। तो काफ़ी दिन से आप लोग वेट कर रहा है, तो नया टॉयज के लिए तो मैं फिर एक लेके आया आपके लिए नया टॉयज, जो कि आज अनबॉक्सिंग करूंगा। दोस्तों आप लोग मेरा साथ में रहिए और इसका अनबॉक्सिंग देखते रहिए। दोस्तों वीडियो को स्किप में मत देखिएगा, क्योंकि काफ़ी सारा इन्फॉर्मेशन आपको मिस हो जाएगा दोस्तों, क्योंकि आपको वीडियो में बना रहना चाहिए और इसको वीडियो को पूरा तक देखना है, इन तक, क्योंकि मैं बिजनेसमैन और बच्चे के लिए कुछ नॉलेज मैं लास्ट तक दे देता हूँ, क्यों बीच बीच में मैं देते रहता हूँ। तो इसलिए वीडियो को स्किप मत करिए और वीडियो को इन तक देखिए दोस्तों। तो आपको ज़्यादा लेट नहीं कराऊंगा दोस्तों, तो चलिए फटाक से करता हूँ इसको अनबॉक्स। तो दोस्तों ये मेरे पास आ गया चीता ट्रक, जो कि ना रिमोट कंट्रोल है, लाइट का साथ है, और इसका केबल नहीं है इसका अंदर, और रिमोट से चलता है, आगे पीछे जाता है और लेफ्ट राइट भी घूमता है दोस्तों। इसका फॉरवर्ड बैकवर्ड जाता है, टर्न लेफ्ट टर्न राइट टर्न राइट भी लेता है, और दोस्तों ये फॉल डिगिंग आर्म करता है, राइस भी करता है दोस्तों, और इसका अंदर लाइट भी है। तो काफ़ी सारा फंक्शन का साथ ये JCB, तो इसको मैं करूँगा अनबॉक्स। तो रुकिए, टन टन। तो इसको ओपन करने के लिए मेरे को चाहिए कटर तो नहीं है मेरे पास, है स्क्रू ड्राइवर, तो इसको करूँगा कट। तो दोस्तों इसको अभी खोलता हूँ, लो घटाघट खोल दिया। इसको अभी इधर से भी खोलता हूँ, लो इसका अंदर से निकल गया मेरा JCB दोस्तों। ये देखो, इसके अंदर मेरे को रिमोट का बैटरी मिला, ये चार्जर बैटरी है, AA30 mAh का बैटरी है, काफ़ी पावरफुल है, और इसका साथ ये रिमोट का बैटरी दिया हुआ है, और ये इसका चार्जर भी मेरा हाथ में आ गया दोस्तों। इसका साथ ये चार्जर आ गया इसका अंदर देखो दोस्तों, ये आ गया मेरा JCB। देखो ये वायरलेस JCB है, और इसका रिमोट इधर है, ये भी साइड में कर देता हूँ। तो ये देखो, ये इसका टोटल चीज़, ये JCB है, कितना अच्छा देखो क्वालिटी इसका काफ़ी अच्छा है। तो इसका अंदर बैटरी का सेट होता है, मैं दिखा देता हूँ। ये आसान सा प्रोसेस है, पीछे में खोलो, ऐसा खुलने का, इधर से ये जो छोटा सा ये पर तक है, इसको ऐसे, ये देखो आसान सा प्रोसेस में इसको ऐसा दबा देना, घुस गया, और ये सेट भी हो गया। ये देखो ये सेट हो गया, इधर सेट हो गया। अभी इसके लिए चाहिए 2 बैटरी, जो मेरे पास हमेशा अवेलेबल रहता है। तो ये बैटरी है, ये लो, दे दिया बैटरी, ये भी इधर सेट हो गया। तो ये अभी तैयार है दोस्तों। इसका ऑन ऑफ बैटरी में देखा जाए, ये पीछे में ऑन है, और इसका भी ऑन, ये देखो ऐसे इसका जाएगा। ये वायरलेस है, टोटली वायरलेस है, ये देखो वायर है इसका, ये वायरलेस ऐसा चलेगा। तो दोस्तों ये अभी रेडी हो गया, तो चलते हैं इसको लेके ऊपर में चलाने के लिए।
गाइस जब मैं ये JCB को चला रहा था तो मेरे को काफ़ी अच्छा लगा। अगर आप लोगों को शायद अच्छा लगे होंगे दोस्तों, तो अगर आप लोगों को अच्छा लगे होंगे तो सिलीगुड़ी टॉयज़ का लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। साथ में बेल आइकन को दबाते वक्त मत भूलिए, क्योंकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो मैं आपको देते रहूँगा जैसे आपको और अच्छा लगेगा और आपको क्लियरिटी बढ़े दोस्तों। जो इसको चलाना कैसा, कोई आदमी है इसको चलाना नहीं, कभी कभी प्रॉब्लम हो जाता है, तो इसके लिए सिलीगुड़ी टॉयज़ है, तो आप लोग आसानी से इसको देख सकता है। दोस्तों आप लोग सिलीगुड़ी टॉयज़ का फेसबुक पेज में लाइक नहीं किया होंगे तो जल्दी जाके लाइक कर दीजिए, क्योंकि इसका जो प्राइस है मैं उधर डालते हूँ तो आपको आसानी से पता चल जाएगा इसका प्राइस क्या है दोस्तों। और लिंक में आई बटन में मेरा बाइक का निंजा H2R बाइक का वीडियो वो लिंक बटन में दे दूंगा, आई बटन में, उधर जाके आप लोग चेक कर सकते हैं अगर आप लोग मिस कर दिया, क्योंकि वो वीडियो ट्रेंड में चल रहे हैं, आप लोग मिस करे होंगे तो देख लीजिए दोस्तों। और आप लोग सिलीगुड़ी टॉयज़ का जो इंस्टाग्राम आईडी है तो उसमें जाके फॉलो कर दीजिए, क्योंकि इंस्टाग्राम में क्या है, इस वीडियो में जब आते हैं कुछ दिन बाद आने आएगा तो उसका पहले इसका रील्स अपलोड हो जाएगा, तो आपको पता चल जाएगा कौन सा वीडियो आने वाला है दोस्तों। तो ये सब था सिलीगुड़ी टॉयज़ का मेन खास बात। तो आगे का वीडियो के लिए वेट करिए, और आज के लिए इतना ही था। तो नेक्स्ट वीडियो मिलता है, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।